हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल घरेलू नुस्खे फॉर यू। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी गले की खराश, खांसी और सूजन की प्रॉब्लम को कैसे दूर किया जा सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं गले की खराश को कैसे दूर किया जा सकता है। नंबर 1, त्रिफला चूर्ण। त्रिफला चूर्ण को आयुर्वेद में अमृत समान बोला गया है। रात को 1 गिलास पानी में 1 चम्मच त्रिफला चूर्ण भिगो दीजिए, फिर सुबह इसे बॉईल कीजिए। जब पानी आधा रह जाए तो इसे छानकर इससे गरारे कीजिए। ऐसा करने पर गले की इन्फेक्शन दूर होती है। नंबर 2, गौमूत्र। गौमूत्र जो कि एक दिव्य औषधि है, इसको पीने से भी गले की सूजन दूर होती है। यहाँ तक कि गले का टॉन्सिल भी गौमूत्र पीने से ठीक हो जाता है। ध्यान रखें, गौमूत्र सिर्फ देसी गाय का होना चाहिए, जर्सी गाय का नहीं। देसी गाय की पहचान यह होती है कि उसके ऊपर कुबड़ निकला हुआ होता है। नंबर 3, गले के इन्फेक्शन को मुलट्ठी वाला पानी पीकर भी दूर किया जा सकता है। इस पानी को बनाने के लिए 1 गिलास पानी में थोड़ी मुलट्ठी डालकर इसे बॉईल कीजिए, फिर इस पानी को सिप सिप करके पिएं। ऐसा करने पर गले का इन्फेक्शन दूर हो जाता है। नंबर 4, मुलट्ठी को चूसने से भी खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 5, खाना खाने के बाद हल्दी, अजवाइन और लौंग को चबाकर खाने से भी गले का इन्फेक्शन दूर किया जा सकता है। नंबर 6, इलायची को स्वाद बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन अगर इलायची वाले पानी से गरारे किए जाएं तो गले की खराश, टॉन्सिल बहुत जल्दी दूर होते हैं। नंबर 7, अनार का रस गर्म करके पीने से खांसी ठीक होती है। नंबर 8, काली मिर्च को मुँह में रखकर चूसने से भी खांसी ठीक हो जाती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल एंड बाय बाय।